What do you want, my fine feathered friends? Ah, I see. What shall I play then? An excellent choice. As you are beautiful, I will wear it with honor. In the beginning, Hindus believe Ganga flowed in the heavens, but she was held captive by the creator god, Brahma. Then Brahma decided to send the river Ganga down to earth. But there is one problem, that Ganga has got such mighty force, and if she comes on the earth will drown. So the god Shiva blocked Ganga's fall, gathering her waters in the locks of his hair. So Shiva just opened one lock of his hair and the Ganga flowed. Since the birth of humanity, across cultures and throughout the ages, we have prayed. Why do so many of us ask for help from above in our time of need? What is it that compels us to believe in something greater than ourselves? And why do even non-believers find a prayer on their lips from time to time? I want to understand this instinct, which unites us all. Join me on a journey through history, science, and belief to discover the heart of the human condition and tell the story of God. It's going to be quite a ride. The Story of God with Morgan Freeman. Premiär söndag den 3 april klockan 22. अश्वत्थामा पूछ रहा हूं, क्यों क्यों मेरे साथ ये अन्याय हुआ? मैंने कोई अधर्म नहीं किया था पिताश्री, कोई नहीं। अधर्मी तो वो पांडव थे, आपके प्रिय शिष्यगण, जिन्हें आपने अस्त्र शास्त्र और वेद अभ्यास की विद्या दी थी।
वही कुछ पांडवों ने युद्ध भूमि में आपकी निहत्ते हत्या कर आपकी विडंबना की। क्या यही युद्ध नीति है? क्या वो अधर्म नहीं था? और मैंने ब्रह्मास्त्र से पांडवों का गर्भ नष्ट कर निसंतान कर दिया तो वो अधर्म हो गया? मुझसे मेरा सहज बनी छिना गया, मुझे चिरंजीवित्व का श्राप दिया गया। मैं दर दर भटकता रहा हूं। क्यों द्रोण पुत्र अश्वत्थामा पर यह न्याय? क्यों? कोई इसका जवाब क्यों नहीं देता? कुछ तो कहिए पिताश्री, कुछ तो। मैं कल भी अकेला था, आज भी हूं और कल भी रहूंगा। यही मेरी नियति है, यही मेरी नियति है। Ce miracle dans l'univers est arrivé il y a presque 4 milliards d'années. Et nous les hommes, il y a seulement 200 000 ans. Et pourtant, nous avons réussi à bouleverser cet équilibre. Avant la fin du siècle, cette exploitation sans mesure aura épuisé la quasi-totalité des réserves de la planète. Contempler ce qu'il nous reste peut nous aider à accepter ce nouveau défi et nous convaincre. Tout ce que tu vois n'est pas seulement un paysage. C'est le visage aimé de notre terre. In the beginning, Hindus believe Ganga flowed in the heavens. But she was held captive by the creator god, Brahma. Then Brahma decided to send the river Ganga down to earth. But there is one problem, that Ganga has got such mighty force, and if she comes on the earth will drown. So the god Shiva blocked Ganga's fall, gathering her waters in the locks of his hair. So Shiva just opened one lock of his hair, and the Ganga flew.
What do you want, my fine feathered friends? Ah, I see. What shall I play then? An excellent choice. As you are beautiful, I will wear it with honor. तुम इतनी देर से चल रहे हैं। मेरे पैर तो पत्थर की तरह भारी हो गए हैं। अगर इस नदी के बीच में कोई रास्ता होता तो हम लोग वृंदावन जल्दी पहुंच जाते। हमारे थके हुए पैरों को भी शीतलता मिलती। मुझे किसी ने मारा। तुम जो भी हो इसी समय हमें सताना बंद कर दो। नहीं रुक जाओ, नहीं बस करो, रुक जाओ। हम राक्षस हैं, वैजयंती की गेंदों से आक्रमण करने वाले। अब तुम हमें नहीं मार पाओगे। तुम फिर से गलत हो राधा, मेरा लक्ष्य नहीं चूकेगा क्योंकि मैं पिछले जन्म में राम था और सभी जानते हैं कि मैं कमाल का धनुर्धर था। झूठा कहीं का। क्या कहा तुमने? उसने कहा कि तुम झूठे हो, तुम कभी राम नहीं थे। राम तो साहसी योद्धा थे, कृष्ण का साहस तो केवल बेचारी निहत्थी गोपियों पर ही दिखता है। तुम्हें मुझ पर विश्वास नहीं? पर मैंने धनुर्धर राम का रूप धरा था। धनुर्विद्या में महारत हासिल करने के लिए मैंने ऋषि वशिष्ठ से शिक्षा ली। जब मुझे पता चला कि महाराज जनक ने अपनी पुत्री सीता का स्वयंवर रचाया है और जो भी उनके शिव धनु की प्रत्यंचन चढ़ाएगा वो सीता का विवाह उसी से करेंगे, समझी? ओ, किंतु जब सभी महाबली शिव धनु उठाने में असफल रहे, मैंने उसे इतनी शक्ति से उठाया कि शिवधनु भंग हो गया पल भर में। किंतु जब सीता से मेरा विवाह हुआ, मेरे पिता ने मुझे अयोध्या छोड़कर दंडकारण्य में वनवास पर जाने का आदेश दिया। वहाँ सीता और अपने भाई लक्ष्मण के साथ मैंने वन वन घूमकर सभी दुष्ट राक्षसों का संहार किया। परंतु तभी रावण ने मेरी प्रिय पत्नी सीता को हर लिया और मेरे परम भक्त जटायु के प्राण ले लिए। फिर मैंने रावण की लंका ढूंढ निकाली और वानरों की सहायता से उसका संहार किया और फिर अपने नगर अयोध्या लौटकर वहां का राज संभाला। हम सभी को रामायण पता है कृष्ण, और उस कहानी में तुम कहीं नहीं थे। मेरी बात मानो, मैं अब भी वनों में भटकता हूँ, किंतु मेरे हाथों में अब धनुष नहीं, ये बांसुरी होती है और तीनों लोगों को अपने बाणों से भयभीत करने के स्थान पर अपनी बांसुरी के तान से समस्त प्राणी जगत को मोहित होने पर विवश करता हूँ। मुझे नहीं लगता ये तुम पर विश्वास कर रही है भाई। कृष्णा की ऐसी बातों पे कोई भी विश्वास नहीं करेगा। यदि ये भगवान राम की तरह कोई वीरता भरा कार्य कर दिखाए तो हम इसकी बातें भी माने। यदि तुम इस सरोवर पर वृंदावन के लिए एक पुल बना सको, जैसे श्री राम ने वानर सेना की सहायता से लंका के लिए बनाया था, तो हम तुम्हारी बातों पर विश्वास करें। तो तुम यहाँ हो कृष्णा, लो आ गई तुम्हारी वानर सेना। यदि तुम्हें पुल ही चाहिए तो ठीक है, बन जाएगा। विचार से ये कार्य अकेला दधी लोभा नहीं कर पाएगा। हे
धन्यवाद मेरे मित्रों, मुझे फिर से तुम्हारी सहायता की आवश्यकता है। इन गोपियों के लिए सरोवर पर एक पुल बांधो ताकि ये सरलता से घी माखन वृंदावन ले जा सके। की माया है, पत्थर तो नहीं तैरते, ये जरूर नकली होंगे। मैं नहीं उठा सकती। नहीं, कृष्णा ऐसा चमत्कार बिल्कुल नहीं कर सकता। जरूर यहाँ के सारे पत्थर तैरते होंगे। यदि तुम मेरी सहायता नहीं कर सकती तो मेरे कार्य में बाधा तो मत बनो। भगवान राम जैसे ही महान है। मैं अभी नहीं मानती कि तुम पूर्व जन्म में श्री राम थे। हाँ, सच में तुम खुद ही वानरों की तरह नटखट हो कृष्ण, इसलिए वह तुम्हारा कहना मानते हैं। राधा ललिता, अपने मटके उठाओ, हमें घर जाना है। तो वृंदावन तक पुल बनाने का ऐसा धन्यवाद दे रही हो तुम मुझे? रुको, तुम्हें इस पुल पर जाने के लिए कर चुकाना होगा। जैसे हाँ, तुम्हारी हांडी में से थोड़ा मक्खन। इतने वर्षों बाद भगवान ने हमारी सुन ली और ये अनमोल रत्न प्रसाद की तरह हमारी अंजलि में डाल दिया। आप हमारे आनंद का अनुमान नहीं लगा सकते जब हमें ये स्वर्ण की आभा जैसी गोरी बालिका यमुना के एक कमल के फूल पर लेटी हुई मिली। इतनी प्यारी, इतनी सुंदर। वृषभान, इतने उल्लास के अवसर पर आंसू? हमारे उल्लास को एक ही ग्रहण खाया जा रहा है नंद। 11 दिन हो गए परंतु मेरी बच्ची ने अभी तक अपनी आंखें नहीं खोली। कृष्ण के स्पर्श से ही मेरी बेटी ने अपनी आंखें खोल दी। वृषभान, लगता है तुम्हारी पुत्री ने
केवल कृष्ण को सबसे पहले देखने के लिए ही अब तक अपनी आंखें बंद रखी थी। इसीलिए मैं इसका नामकरण करता हूं राधा। राधा जिसका अर्थ है कृष्ण की सर्व प्रमुख आराधिका। परंतु गुरुदेव, एक बात मेरी समझ में नहीं आई। राधा तो अभी बच्ची है, उसने कृष्ण को कैसे पहचाना होगा? बुद्धि से सोचोगे तो संभव नहीं लगता, हृदय से देखोगे तो संभव है। ये पहचान युगों युगों की हो। राधा एक साधारण बालिका नहीं है, वो भगवान के आनंद में शक्ति का स्वरूप है।